हेलो एवरीवन। आरआरबी एनटीपीसी टाइपिंग एग्ज़ाम जो कल का फर्स्ट शिफ्ट का एग्ज़ाम कैंसिल हुआ है, उसका नोटिफिकेशन आ चुका है था कल ही। बट कल जो लाइव सेशन हो रहा था उसी में मैं सारा चीज़ क्लियर कर दिया। आप चाहे तो ये वाला वीडियो आप देख, लेकिन बहुत सारा मेल आने के कारण अब हमको इस नोटिफिकेशन को अब अपलोड करना पड़ रहा है। तो चलिए अपलोड कर देते हैं। सारा चीज़ इसमें दिया गया है, क्या चीज़ है, जो गाइडेंस था आयोग के द्वारा बताया गया है कि जो एग्ज़ाम कैंसिल किया गया है उसमें अनेक टेक्निकल इशू का जिक्र किया गया है। एग्ज़ाम के साथ ही हम लोग के साथ कभी आप बीपीएससी का एग्ज़ाम ले लीजिए, कभी दरोगा का एग्ज़ाम ले लीजिए, हर एक बार कुछ ना कुछ देखने के लिए मिल जाता है। बट कोई नहीं, आप लोग के पास एक और मौका है। जिनका एग्ज़ाम सही से नहीं चल रहा था, टाइपिंग स्पीड कम था, तो उनके पास बेहतर मौका है कि वो अपने स्पीड को और कायम कर सके। आशा करते हैं आप सारा चीज़ समझ गए होंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।